ये माशाल्लाह प्योर ब्राह्मण खीरी। सबसे पहले इसके मालिक का नाम लेंगे। इसका मालिक जो मालिक हैं, इनके ओनर हैं, उनका नाम है जी अशरफ साहब, USA अमेरिका कराची से। जो दोस्त रेगुलर देखते हैं तो एक दफ़ा वीडियो भी बनाई थी अशरफ भाई के साथ हमारे इस फार्म पे, वो आए हैं। ये चेक करें जी माशाल्लाह, ये गब्बन है। अच्छा, इसकी कलर स्कीम में बड़ा फ़र्क आया। ये पहले थी थोड़ी डार्क आगे पीछे से, अब ये वाइट थोड़ी आ गई है। ये प्योर ब्राह्मण अभी खीरी है और गब्बन है। ये तकरीबन 5 माह से ऊपर है और ये माशाल्लाह जी गब्बन है। ये अशरफ साहब ने सर ये साइलेज और इनके लिए ये वंडा, इस अच्छे प्रोटीन वाला वंडा है। वैसे महंगा है इनका वंडा, लेकिन इनके जानवरों के लिए यही सिस्टम चलता है सारा। तो माशाल्लाह जी बड़ी ज़बरदस्त हाइट हो गई है बछड़ी की। ये देखें, ये हमारी देसी गाय खड़ी है। ये हमें पहले बहुत बड़ी लगती थी। ये वाली गाय, ये वाली सारी, ठीक है। ये सारी गाय खड़ी हैं इस लाइन में ना, ये सारा ब्रीडिंग सेटअप है। तो अच्छा, ये चेक करें, ये अभी बच्ची है, 2 दांत नहीं हुई, ये पूरी आएगी यहाँ से। ये देखिए, ये माशाल्लाह जी चेक करें इसकी हाइट। अरशद माड़ा नाल खड़े हुई हो आके दे परले पासे। ये अरशद भाई का ये कद चेक कर लें, और अगर ये कोहान के बराबर है तो जो मुझे नज़र ही नहीं आएंगे। ये चेक करें ये देखें, बस छाड़ दो, ज़रा डिस्टर्ब हो रही। ये जी प्योर ब्राह्मण है, कनेडियन, ठीक है। बाकी माशाल्लाह जी इसकी तैयारी चेक कर सकते हैं आप, बहुत ही प्यारी है। उसके बाद ये आ जाती है, ये जी अशरफ साहब की। ये तो देसी गाय है हमारी, लेकिन मैं आपको अगर चेक करवाऊँ, इसका प्रोटोकॉल चल रहा है। इसको 2 दफ़ा सीमन करवाया है, तो इसका सीमन जो है ना वो नहीं रहा, ये ना फिर गई है, मतलब खाली निकली है। बाकी ओ हो, ये सेहत में आप चेक करें माशाल्लाह जी, क्योंकि माल भी माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त खा रही हैं, 1 नंबर माल खा रही हैं। ये देखें, और ये तो अभी प्रोटोकॉल में, अभी इसको मेरे ख्याल 2 टीके लगे हैं शायद। हट, थनों में भी ये 3 है। और ये भी अशरफ साहब की है। ये तो बिल्कुल ही आम चोलस्तानी गाय है ये वाली। और ये सूरज है मेरे सामने, लेकिन माशाल्लाह जी ये भी गब्बन है। हट जा। ये भी गब्बन है, और इसकी भी डेट मुझे अभी याद नहीं है, लेकिन ये देखें ना, ब्राह्मण से सारी छोटी अब लग रही हैं। पूरे फार्म में ब्राह्मण की हाइट है, और वो अभी खीरी है। अभी माशाल्लाह वो जवान होगी 2 दांत 4 दांत पे जाके, तो फिर बात बनेगी। ये होता है असल माल। और इसके ऊपर होती है सही बात कि वेट गेन क्या आ रहा है, क्या चीज़ें सीधी हो रही हैं, क्या हो रहा है। अगर बछड़ा इस तरह का हो तो आप सोचें कि माशाल्लाह वो कहाँ की कहाँ बात जाती है। खैर, ये तो आपको मैंने दिखाई हैं बछड़ियाँ, बाकी और भी हैं, वो भी दिखाता हूँ। ये आ गया जी पार्स, इसका नाम है पार्स। ये रस्सियाँ बड़ियाँ चबाता है। इसकी हाइट कम है पार्स की। ये वैसे तो खीरा है, लेकिन ये 2 साल से अबव हो जाएगा। 4 मई को, आज 2 मई है, 3 और परसों को ये पूरे 2 साल का हो जाएगा। हमारे फार्म पे ये पैदा हुआ था, लेकिन हाइट इसकी ज़्यादा नहीं बनी, ठीक है ना। तो इस वजह से करके ना ज़रा इसका वेट भी कम आपको लगेगा शायद, लेकिन है माशाल्लाह अपनी सेहत में, जान में पूरा है। ये अभी खीरा है, ये शायद इस साल डिलीवर हो जाए। और ये आ गई जी गज़ल, इसका नाम है गज़ल। ये भी गब्बन है माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक नज़र बद से बचाए। ये खाने में अभी बिज़ी है। ये इसके ना कोई टीका लगा है, तो वो गर्दन के पास ना ज़रा उसकी आई है सोजिश। तो कई जानवर जब टीका लगाया जाता है ना, इनको वैक्सीन कोई की जाती है, तो ये बड़ा उछल कूद करते हैं। तो ऐसे जब उछल कूद इतनी ज़्यादा बड़ा जानवर करता है ना, उसमें एक्सपर्ट बंदा भी लगाता है, तो बाज़ का तो वो डिस्टर्ब हो ही जाती हैं चीज़ें। तो ये मसला मसाल बन भी जाता है इस तरह का। ये जी, ये भी गब्बन है, और ये भी खीरी है। अच्छा, उसके बाद आ जाती है ये पाकिस्तानी ब्राह्मण। ये बछड़ी जो है ये सामने वाली रेड गाय की है, और ये चेक करें माशाल्लाह हाइट इसकी भी बहुत अच्छी है। जोड़ों में अगर बात करूं, ये भी गब्बन है, ये भी खीरी है। तो ऑलमोस्ट इसको भी 5वां महीना है। इसको तो बहुत अच्छा सीमन है, ब्राह्मण का सीमन है इस बछड़ी को, और फर्स्ट टाइमर है ये भी तकरीबन 5 महीने से लगभग ऊपर है।
और ये भी अशरफ साहब की है जी माशाल्लाह। जानवरों की अब से हेल्थ चेक करें, ख़र्चा करते हैं। ये भी अशरफ साहब की आ गई ब्राउन कलर की। ये सामने इसकी माँ खड़ी है और ये उसकी बेटी है। इसका नाम ब्राउनी है। ब्राउन इसका कलर था तो ब्राउनी ही इसका नाम चल रहा है। ये भी प्रोटोकॉल के अंदर है। इसका 300 kg प्लस वेट है। ये भी प्रोटोकॉल में है। 26 दिन वाला इसको प्रोटोकॉल लगा हुआ है। तकरीबन 2 लगे टीके, 3 टीके लगे। एक इसको ब्राउनी को, इसको, इस वाली को, और एक वो जो रेड वाली खड़ी है सामने ना, ये वाली, इसको अपनी यहाँ चेक कराई सी। ये दिन पूरे हो गए, इन्हू चेक करा लेना सी। एक अपनी आ वा ते एक वो चोलस्तानी है। ये लाजमी है, ये अल्ट्रासाउंड करा लो। ये जी माशाल्लाह जी अशरफ भाई का शौक़ है। अमेरिका में होते हैं तो शौक़ माशाल्लाह जी बहुत ही ज़बरदस्त है, बड़ा प्यारा है और जानवरों का ख्याल बहुत करते हैं। जानवर अच्छा ख़रीदते हैं। सबसे पहले तो मार्केट से लगड़म बगड़म तो लेते ही नहीं हैं। वैसे अगर देखा जाए तो ये जो गाय थी ये एक और मकसद के लिए थी। ये ब्राह्मण बछड़ी को, वो जो कनेडियन ब्राह्मण है उसको दूध पिलाने के लिए ये वाली ली थी। सामने जो ब्राउन है, इसके सामने खड़ी है वो वाली, तो इसने दूध पिया भी है इसका। और ये भी बिल्कुल देसी है, लेकिन खुराक इतनी अच्छी है माशाल्लाह, आपको मैंने दिखाई है। और ये तो चलो गब्बन है, ये तो समझ में आता है कि इसकी हेल्थ बहुत अच्छी है। हटिए, हट जा, हट जा, हट जा, हट जा, इंसान बन, हट। और ये वाली तो अभी खाली है ना, इसका तो अभी कोई ऐसा वो मसला ही नहीं है। तो ये माशाल्लाह सबसे सेहतमंद है। और वो ब्राह्मण भी अभी ये ना शेड के नीचे से आ रहे हैं सारे जानवर, प्यासे भी हैं और अभी ये भूख भी इनको लगी है। देखें सारे खाने में बिजी हो गए। वो सामने शेड के नीचे खड़े हैं, ये देखें सारे लड़के ना, इनको अभी शेड के नीचे से बाहर निकाल रहे हैं। तो अगर यही 1 घंटे, 1.5 घंटे या 2 घंटे के बाद वीडियो बनती तो माशाल्लाह ये रच जाते हैं, तो वीडियो और भी बहुत अच्छी बनती है। बट ये अभी खा रहे हैं। कुछ गर्मी का भी मौसम है, फील्ड अब थोड़ी सी जानवरों की कम हुई है, क्योंकि वनडे शंडे में गंदम और ये चीज़ें, तूड़ियाँ मूड़ियाँ ये सारी नई आ गई हैं, तो ज़रा गर्म होती हैं। तो ये मैंने कहा मैं आज आपके साथ वीडियो शेयर कर दूं। कई दोस्त बछड़े ख़रीदते हैं, वो बड़े छोटे छोटे ले लेते हैं, फिर बड़े परेशान होते हैं वज़न को लेके कि वज़न नहीं बढ़ रहा, वज़न नहीं बढ़ रहा तारक भाई। तो तारक भाई भी अब जो 70 किलो का आ रहा है या 100 किलो का आ रहा है, तो तारक भाई भी क्या कर सकते हैं ना। तारक भाई बताते हैं सारे दोस्तों को, बछड़ा तैयार लें, बड़ा लें। अगर आपको वज़न का ही शौक़ है तो जानवर भी अच्छा लें, आपको सस्ता पड़ेगा। सस्ता जानवर ले के अगर अब बंदा सोचे ना कि मैं पाल के इसको ये कर लूँगा, वो फिर वज़न में थोड़ा ही रहता है। तो अगर मैं इसकी आपको अमाउंट बता दूं, इस बछड़ी की जो आपके सामने है वाइट वाली, ये ग्रे ब्राह्मण, तो आपके लिए बड़ा एक हैरान कर देने वाली बात है। काफ़ी महंगी है। ये चेक करें माशाल्लाह। ये यहाँ पैदा हुई थी गज़ल, वो वाली, वो तीनों जो है, ये सारे जानवर जो खुरली के परे खड़े हैं ये वाले, ये सारे इसी फार्म पे ही पैदा हुए हैं। ये ब्राह्मण हमने बाहर से ख़रीदी थी अशरफ साहब ने, अल हमान ग्रुप से। और ये 1 दिन की ही जब पैदा हुई थी तो ख़रीदी थी। ये आ गई थी शायद महीने बाद या कितने दिनों के बाद, याद नहीं, बहुत छोटी थी जब ये आई थी। तो बट माशाल्लाह जी जैसे जैसे बड़ी होगी हम आपको इसको